आप सभी का बीमारी और इलाज में स्वागत है। हेल इंडिया की तरफ से नीलेश गुप्ता आपके लिए। तो मेरी फैमिली कैसे हैं आप बोलेंगे अच्छे हैं, नहीं हैं अच्छी, चल रही है सर्दी, चल रही है खांसी, खौं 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 पूरी रात खांसते खांसते हो गई, बहुत सारी दवाई ली, आराम नहीं आ रहा। अभी खांसी क्यों है? इसका एक मेजर कारण है पोल्यूशन। ठंडियों में क्या होता है, जो धुआं होता है वो ऊपर उठ नहीं पाता है, रह जाता है। अब एनसीआर में दिल्ली इज़ द मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी इन इंडिया, कहने को तो हिंदुस्तान की राजधानी है। तो आजकल सर्दी, खांसी, बुखार हर जगह पे चल रहा है। तो क्या करें, कैसे बचें? आपके नन्हे मुन्ने रात रात भर खांस रहे हैं, तो आज इसी पे करेंगे विचार विमर्श। खांसी का मतलब ये है कि आपके लंग्स इन्फेक्टेड हो गए और या तो उसमें ओपेसिटीज़ आ गई, या वो कमज़ोर हो गए, या आपके लंग्स में कचरा भरा हुआ है, धूल मिट्टी आ गई, तब आपको होता है खांसी का एहसास। दूसरा है थ्रोट इन्फेक्शन। आपको एक बहुत बड़ी बात कहना चाहूँगा, हमने अक्सर देखा है कि लोग बोलते हैं गले में तकलीफ़ है, गले में तकलीफ़ है, लेकिन बहुत टाइम एसिडिटी होती है ना, उससे भी गले में तकलीफ़ हो जाती है। तो आज करते हैं इस बात को कि आपके पास दो चीज़ें, आप घर से बाहर निकलते हैं तो ताला लगाते हैं क्योंकि चोर ना है, लेकिन पुलिस स्टेशन है ना। तो हम हमारे शरीर के लिए ऐसा क्यों सोचते हैं कि जब खांसी होगी देखा जाएगा, जब बुखार होगा देखा जाएगा, जब शुगर होगा देखा जाएगा? क्यों नहीं? जिस तरीके से हम हमारे घर में ताला लगाते हैं, हम हमारे शरीर में भी एक ताला लगा देंगे ना कि बीमारी का द्वार ही ना खुले, द्वार खोल के बीमारी हमारे पास आए ही नहीं। तो सबसे अच्छी चीज़ है, ठंडियों में आप अजवाइन का पानी पीजिए। 4 चम्मच अजवाइन लीजिए, यानी 40 ग्राम अजवाइन, 1 लीटर पानी ले लीजिए, उबाल लीजिए, 900 ग्राम रह जाए, छान के एक ग्लास सबको पिला दीजिए। जो अजवाइन बचेगा उसे आप दाल सब्जी में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कहते हैं ना, आम के आम, गुठलियों के दाम। आपने अजवाइन का पानी पी लिया, आपको गैस नहीं होगी, कैल्शियम की कमी नहीं होगी, बलगम नहीं होगा, आपके नन्हे मुन्ने को खांसी नहीं होगी। अब आ जाते हैं इस बात पे, अगर खांसी हो ही गई तो क्या किया जाए? आप अदरक का रस निकालिए, आधा चम्मच अदरक का रस शहद में मिला के पीजिए। खाने के बाद में आप गुड़ का सेवन कीजिए। ऑयली फूड खाने के बाद, और ख़ास करके हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं खांसी लेके, हम उन्हें ऐसे ही सब बताते हैं ठीक हो जाती है, 3 दिन बाद वो फिर आते हैं, फिर खांसी हो गई, क्योंकि आपने मिठाई खा के पानी पिया। कोई भी खोए की चीज़, कोई भी मिठाई खाने के बाद जल्दी से पानी नहीं पीना चाहिए, और अगर पीना भी है तो गर्म पानी पीजिए। हाँ, एक बात तो मैं आपको बताना ही भूल गया, आपका फेवरेट, आप मिठाई खिला के भी ठीक कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा सर्दी हो ना, बेसन का लड्डू खा लीजिए, बेसन का लड्डू खा लीजिए, लेकिन उसके बाद पानी मत पीजिए। और देखिए आपकी सर्दी कैसे छूमंतर होती है, आपकी खांसी कैसे छूमंतर होती है। और गर्म पानी आपका वज़न भी कम करेगा, पेट भी साफ़ करेगा। अजवाइन का पानी अगर आप पिएंगे तो गैस नहीं होगी, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, आपका सिर दर्द नहीं होगा, हड्डियां होंगी मजबूत, है ना। तो कितने सारे फ़ायदे अजवाइन के। अजवाइन हर घर में मौजूद है। और दोस्तों एक बात याद रखिए, कहते हैं सुबह का तड़का अजवाइन में होना चाहिए और शाम का तड़का जीरे में होना चाहिए। और गर्मियों में जीरे का पानी और सर्दियों में अजवाइन का पानी। तो देखिए आपके घर में औषधि मौजूद है। अब आ जाते हैं इस बात पे कि अगर आपकी हड्डियों में दर्द हो गया तो आपको क्या करना है। अगर हड्डियों में दर्द हो रहा है, या पर्टिकुलरली किसी अंग विशेष पे दर्द हो रहा है, किसी का, एक हमारे फ्रेंड ने अमरूद खा लिया और अमरूद खाने के बाद वो आए ऐसे पकड़ गए, नीलेश भाई दर्द हो रहा है, सब दवाइयाँ फेल हो गई। हमने कुछ नहीं किया जी, बड़ा सिंपल सी चीज़ किया। सेंधा नमक, लाहौरी नमक, पाकिस्तानी नमक, इस नमक को तवे पे गरम कीजिए, एक रुमाल में पोटली बांधिए और आप सिकाई कीजिए, आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। आप पीठ पे भी सिकाई कर सकते हैं। अगर छोटा बच्चा है तो सरसों का तेल लीजिए, लहसुन लीजिए, कूट लीजिए, उसको गर्म कीजिए, पैर के तलियों में मालिश करिए, छाती पे मालिश करिए, सिर में मालिश करिए, कान में एक एक बूंद डाल दीजिए। और एक और चीज़, बहुत ही अच्छा नुस्खा आपको बताता हूँ। आपके घर में सरसों का तेल है, नहा कर आए, आपको सरसों का तेल लेना है, दोनों नाक में लगाना है, कान में लगाना है, थोड़ा नाभि में लगाना है। तो उससे क्या होगा, थोड़ा तीखा तो लगेगा, लेकिन आपको सिर दर्द कभी नहीं होगा। अब आ जाते हैं कुछ होम्योपैथी मेडिसिन की तरफ।
तो अगर आपको ऐसी खांसी है कि वो जा ही नहीं रही है तो फिर क्या करेंगे? तो आप 3 मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, लेकिन दवाइयाँ बताने के पहले सेल्फ मेडिकेशन आप नहीं करेंगे। आप किसी न किसी होम्योपैथी डॉक्टर से संपर्क कीजिए, चिकित्सक से संपर्क कीजिए और उनकी सलाह के बाद ही कोई दवाई लेंगे। अगर आप कोई दवाई अपने आप ले रहे हैं तो उसके लिए हम जिम्मेदार नहीं हैं, हम सिर्फ ये चैनल इन्फॉर्मेशन के लिए है। तो खांसी के लिए सबसे अच्छा काम करती है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा कहने के लिए तो लोग बोलते हैं कि खांसी की दवाई है, सूखी खांसी की दवाई है, लेकिन ड्रोसेरा हड्डियों की जान है। अगर आपकी हड्डियां कमज़ोर हैं, आप ड्रोसेरा 1 ml लीजिए। और अगर आपको सर्दी खांसी है, अक्यूट है, तो क्योंकि आपको डोज रिपीट करने हैं तो आप 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। ड्रोसेरा 200, पर्टुसिनम 200, मेफाइटिस MEPHITIS मेफाइटिस 200। इन तीनों को लेने से काफ़ी राहत होती है। अब आ जाते हैं इस बात पे कि अगर कोई बीड़ी पीने वाला, सिगरेट पीने वाला है तो एंटीमोनियम टार्ट ले सकते हैं, प्लांटेगो मेजर ले सकते हैं। अगर तार खींच रहा है, बिलियस मुंह में से तार खींच रहा है, तो आप काली बाइक्रोमियम की तरफ जा सकते हैं। अगर कोई खांसी आपके पाचन तंत्र की वजह से भी है तो आपके लिए सबसे अच्छी दवाई है निकोलम मेटालिकम। निकोलम मेटालिकम मेरी फेवरेट मेडिसिन में आती है। अब आ जाते हैं इस बात पे कि आपको डस्ट से एलर्जी है तो आप हिस्टामेनियम की तरफ जा सकते हैं। चेंज ऑफ वेदर की है तो आप डलकामरा की तरफ जा सकते हैं। रस्टॉक्स ब्रायोनिया 12 माह की दवाई है। अब सर्दी गर्मी के साथ में खांसी है, पसीना भी आ रहा है, खांसी भी हो रही है, नाक भी बह रही है, तो आप हिपार सल्फर की तरफ जाएंगे। अगर अक्यूट है, आप बाहर गए, रात को शादी में गए थे, अचानक से ठंडी लगी और तेज़ बुखार चढ़ गया, तो आपकी पहली दवाई बनती है एकोनाइटम नेपेलस। जो सर्दी खांसी अगर सब मेडिसिन फेल हो जाती हैं तो कॉर्टिसोन, प्रेडनिसोन का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। कॉर्टिसोन एलोपैथी में स्टेरॉयड है, लेकिन जब उसे पोटेंटाइज्ड किया जाता है तो स्टेरॉयड के साइड इफ़ेक्ट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो कॉर्टिसोन स्टेरॉयड को आप ले सकते हैं 30 पावर में, दिन में 3 बार। प्रेडनिसोन 1 ml ले सकते हैं, बूस्टर का काम करेगा, दवाइयों का असर बढ़ा देगा। और गर्म पानी आपको पीना है। और आप खजूर का इस्तेमाल कीजिए, आजवा खजूर आता है, 7 खजूर रोज़ खिलाइए, बलगम भी ठीक हो जाएगा, सर्दी खांसी भी ठीक हो जाएगी और साथ ही साथ आपका पेट भी साफ़ होगा, हड्डियाँ भी होंगी मजबूत। तो ऐसी ही जानकारी आपको मिलती रहेगी बीमारी और इलाज में। हिल इंडिया में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ, हमारे साथ में जुड़े हैं डॉक्टर अभिनेंद्र, जो कि फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर हैं और स्पेशलाइज्ड करते हैं पैरालिसिस में, यानी कि लकवे के अंदर। अगर किसी को भी ऐसा है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं 9555867755। NCR के अंदर, दिल्ली और दिल्ली के आसपास के इलाकों में डॉक्टर अभिनेंद्र की टीम 4 महीने की थेरेपी देती है और हमने चमत्कार होते हुए देखे हैं। तो अगर किसी को भी घर में ऐसी थेरेपी की ज़रूरत है, हमें कॉल कर सकता है, हम डॉक्टर अभिनेंद्र से उनका कांटेक्ट करा देंगे। तो इसी तरह की जानकारियाँ हम आपको देते रहेंगे। हमारा चैनल अच्छा लगा, हमारी बातें अच्छी लगी, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। और ऐसी ही जानकारियों के साथ हम आपके पास आते रहेंगे। अगले वीडियो में हम बात करेंगे खुजली के बारे में, यानी कि चर्म रोगों, स्किन डिजीज़ के बारे में। हम ऊपर वाले से प्रार्थना करते हैं, कामना करते हैं आप सभी खुश रहें, कभी बीमार ना पड़े और सभी महामारियों का अंत हो। और हमारा नमस्कार।